सो हे गाइस, स्वागत है आपका मेडिकल जानकारी में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों, खांसी के लिए उपयोगी सबसे अच्छे एंटीबायोटिक कौन से हैं जो आपको इजीली मेडिकल स्टोर में मिल जाएंगे और काफ़ी सस्ते एंटीबायोटिक्स है ये जो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो सभी को पता है कि खांसी का मौसम इस समय चल ही रहा है कि मौसम काफ़ी ज़्यादा बदलाव कर रहा है, कभी गर्मी कभी सर्दी हो रही है। और जो स्टार्टिंग मौसम होता है, जैसे जब सर्दी आने वाली है तो उस समय बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है इंसान के साथ। कभी किसी को खांसी हो जाती है, कभी किसी को जुकाम हो जाता है। लेकिन इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको बेस्ट 5 एंटीबायोटिक जो आपको इजीली मेडिकल से मिल जाएंगे और आप इनका आसानी से यूज़ कर पाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। गाइस, खांसी होने के मुख्य कारण जो होते हैं आपको देखने को मिलते हैं, जैसे सांस मार्ग में या लंग्स में किसी प्रकार से इन्फेक्शन हो जाना, बैक्टीरियल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन की वजह से, या फिर कोल्ड की वजह से, फ्लू की वजह से, अस्थमा है किसी को, या एलर्जिक की वजह से खांसी हो जाती है, धूल मिट्टी की वजह से, कुछ खाने की वजह से, ठंडा पानी पी लिया, गर्म पानी पी लिया, साइनस की प्रॉब्लम है। तो ज़्यादातर जो कॉमनली जो सूखी खांसी के कारण होते हैं वो यही देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर किसी को बलगम वाली खांसी हो रही तो उनको भी कारण कुछ इसी प्रकार से देखने को मिलते हैं, जैसे कि फ्लू हो गया, निमोनिया हो रहा, अस्थमा हो रहा, ब्रोंकाइटिस हो गया, ठंडे पानी का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा कर रहे हैं जिसकी वजह से उनको एलर्जी वगैरह हो गई। तो ये बलगम वाली खांसी के ज़्यादातर उनको ये सिम्टम्स देखने को मिल जाते हैं। और जो लेट में ठीक होती है वो बलगम वाली खांसी ही होती है। अगर ये खांसी आपको लंबे समय तक रहे तो आपको कई सारे प्रॉब्लम का सामना इसके साथ करना पड़ सकता है। आपको दमा की प्रॉब्लम हो सकती है, गले में इन्फेक्शन हो सकते हैं जैसे कि टॉन्सिल होना, स्वेलिंग आना, रेडनेस आना, या जो लुमरी होती है आपकी वो भी सूज सकती है। इसके साथ साथ ही ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम हो सकती है, लंग्स इन्फेक्शन, निमोनिया, टीबी की प्रॉब्लम भी आपको देखने को मिल सकती है। इसीलिए कहते हैं अगर आपको ज़्यादा दिन तक खांसी हो तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें और तुरंत इलाज करें। अगर लंबे समय तक खांसी बन जाएगी तो टीबी की प्रॉब्लम भी हो सकती है, ये आपको सबको ही पता होता है। बेसिकली आपको खांसी में जो लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे कि गले में खराश होना, स्टार्टिंग लक्षण की बात कर रहा हूँ मैं आपको, जैसे शुरू में गले में खराश हो जाती है, बुखार आना लगना, ठंड लगना, गले में दर्द होना, छाती में दर्द होना, नाक बहना, बॉडी पेन होना, इस प्रकार के जो सिम्टम्स है जनरली कॉमनली यही देखने को मिल जाते हैं। अगर आपके स्टार्टिंग में गले में दर्द हो रहा है तो दवाइयाँ तुरंत दीजिएगा, क्योंकि दवाइयाँ क्या होती है कि तुरंत आपके इलाज दे देगी, वरना आपकी खांसी जो होगी आगे बढ़ जाएगी या फिर आपकी खांसी होने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस हो सकते हैं। तो अब हम बात कर लेंगे दोस्तों 5 एंटीबायोटिक जो पर्सनली मैं खुद भी यूज़ करवाता हूँ पेशेंट को, जिससे आपको 110% रिजल्ट मिल जाएगा अगर आप इनमें से कोई भी एंटीबायोटिक यूज़ करवाते हैं। बिना डॉक्टर के कंसल्ट के कोई भी एंटीबायोटिक यूज़ ना करें, हम किसी भी दवाई का आपको सलाह नहीं देते, ये सिर्फ आपकी जानकारी के लिए हम आपको ये वीडियोज़ में बता रहे हैं। तो पहला एंटीबायोटिक आता है एजिथ्रोमाइसिन, जिसके बारे में काफ़ी लोग जानते होंगे। गले के इन्फेक्शन के लिए काफ़ी ज़बरदस्त होता है, 250 और 500 mg की क्वान्टिटी में मिल जाता है। सारे के सारे एंटीबायोटिक्स की जानकारी मैंने अलग से प्रोवाइड कर रखी है, आई बटन में लिंक दे दूँगी या फिर डिस्क्रिप्शन में इनके बारे में पूरी डिटेल्स में आप समझ सकते हो। दूसरा एंटीबायोटिक आता है आपका एमॉक्सिलिन, 500 में 250 mg में। ये भी एडल्ट और पेडियाट्रिक या टीनेजर के हिसाब से दवाइयाँ डोजेस जो होती है वो दी जाती है। ब्रांड नेम आप सामने पे देख रहे होंगे जो आपको मिल जाएंगे, जो टॉप ब्रांड नेम होते हैं। तीसरा आता है मॉक्सक्लेव, जिसमें एमॉक्सिलिन एंड पोटेशियम कार्बोनेट होता है। अगर इससे नहीं होता है तो ये दवाइयाँ जो होती है वो आगे बढ़ाई जाती है। चौथा एंटीबायोटिक आता है रॉक्सीथ्रोमाइसिन। ये एक एजिथ्रोमाइसिन और रॉक्सीथ्रोमाइसिन कॉम्बिनेशन के साथ ही में देखने को मिल जाता है। दोनों ही एक ही संवर्ग की दवाइयाँ हो जाती है। अगर एजिथ्रो से आराम नहीं हो तो रॉक्सीथ्रोमाइसिन चलाई जाती है, रॉक्सीथ्रो से आराम नहीं हो रहा तो एजिथ्रोमाइसिन आप यूज़ करवा सकते हैं। लास्ट आता है ओफ्लॉक्सासिन 200। ये बहुत ही लाइट वेट एंटीबायोटिक होता है, स्टार्टिंग में यही ज़्यादातर हम देते हैं। अगर इससे भी आराम नहीं होता है तो आगे जो होती है वो दवाइयाँ सीक्वेंस के हिसाब से बढ़ाई जा सकती है। जैसे कि आप शुरू में ऑफ्लॉक्सासिन दीजिएगा अगर हल्की खांसी हो रही है उनको, उसके बाद एजिथ्रोमाइसिन बढ़ा दीजिए, उसके बाद एमॉक्सी बढ़ा दीजिए या फिर रॉक्सीथ्रोमाइसिन बढ़ा सकते हैं। इस प्रकार से आप एंटीबायोटिक जो भी चयन कर सकते हैं। दवाई को कभी भी ओवरडोज बिल्कुल ना लीजिए। पेट की समस्या जैसे डायरिया होना, चक्कर आना, एलर्जी कंडीशन भी आपको देखने को मिल सकती है। इनके बारे में पूरी डिटेल्स में जाइए, मैंने आई बटन में लिंक दे दिया है, अब वहाँ पर इसके बारे में अच्छे से समझ सकते हैं। लेकिन ये वो दवाइयाँ हैं वो एंटीबायोटिक दवाई हैं, इसके सपोर्टिव में और मेडिसिन भी आपको लेनी चाहिए, जैसे कि जो एंटी एलर्जिक होती है, आपका एंटी कोल्ड और अगर जुकाम हो रहा है तो उसके साथ जुकाम की दवाई भी देनी पड़ेगी आपको। जैसे किसी को एलर्जिक खांसी हो रही है तो उसमें लेवोसिट्रिजिन मोन्टेलकास्ट भी यूज़ करवाया जाता है। लेकिन जो एंटीबायोटिक है खांसी में काफ़ी बेहतरीन तरीके से काम करते हैं। परहेज की बात कर ले तो दोस्तों परहेज आपको बराबर करना है। अगर गले में दर्द जैसे हो रहा है, खांसी हो रही है तो 2 टाइम आप गरारे कर सकते हो। मौसम के हिसाब से चेंजेस हो सकता है। अगर गर्मी में हो रहा है तो नॉर्मल पानी से लीजिए, अगर सर्दी हो रहा है तो थोड़ा बहुत गुनगुना करके आप गरारे
कर सकते हो। ठंडे से बिल्कुल परहेज़ करें और गर्मियों में गर्म से बिल्कुल परहेज़ करें। ये चीज़ें आपको खुद ही समझनी पड़ेगी। अगर मौसम चेंज हो रहा है तो ये ठंडे ठंडे पानी जो भी हो ये सब कुछ बिल्कुल ही बंद कर लीजिएगा। जब तक आपको डॉक्टर रिकमेंड करता है दवाई या फार्मासिस्ट रिकमेंड करे तभी तक दवाइयों का सेवन करना चाहिए। तो गाइज़ ये था कुछ 5 एंटीबायोटिक मेडिसिन जो आप इजीली यूज़ कर पाएंगे खांसी की प्रॉब्लम के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अपनी नई वीडियो के साथ। ओके बाय, टाटा एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।